नहीं ये पास। ये पास दबाएंगे तो पास। और टर्न अगर करना है वहाँ जाना है ना। हाँ गाड़ी चला दो ना। हाँ नॉर्मल गाड़ी जैसे ही है। हाँ नॉर्मल गाड़ी मेन जेटी को लगाना होता है, वो चलाना कोई मुश्किल काम नहीं है, मेन जेटी को लगाना होता है। दबाइए। हाँ दबाइए। I'm driving. Sorry. कहाँ जाना है आपको? कितना फास्ट? घूम रहा है, पानी का करंट है।